दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर फरमान और मैं हूं हर्बल मेडिसिन एक्सपर्ट। मैं आज आपको बताऊंगा ब्रोंकाइटिस यानी खांसी का हर्बल ट्रीटमेंट और घरेलू ट्रीटमेंट। खांसी का या ब्रोंकाइटिस का इलाज बताने से पहले दोस्तों मैं आज आपको दिखा रहा हूं आपकी दुआओं से और आपके सपोर्ट की वजह से मुझे आज 15 अक्टूबर को जो नीमा दहली है उसकी तरफ से धन्वंतरी डे हर साल मनाया जाता है। ये साकेत दिल्ली में मनाया गया था और नेशनल इंटीग्रेटेड मेडिकल एसोसिएशन की तरफ से मुझे ये अवार्ड दिया गया है, मुझे अवार्ड से नवाजा गया है और ये उनका ये बैच है। तो आप देखिए और देख करके बताइए कि ये कैसा लगा। ये अवार्ड मुझे आयुर्वेदिक मेडिसिन के बारे में जानकारी देने के लिए और हर्बल मेडिसिन के बारे में जानकारी देने के लिए और यूनानी मेडिसिन के बारे में जानकारी देने के लिए और यूट्यूब पर दूसरे लोगों को पब्लिक प्लेटफॉर्म पे बताने के लिए मुझे ये अवार्ड दिया गया है, अवार्ड से नवाजा गया है। दोस्तों, ये हर्बल और आयुर्वेदिक और यूनानी जो है ये जड़ी बूटियों से तैयार की जाती हैं और जड़ी बूटियों को ही हर्ब्स कहते हैं। और जो आयुर्वेद में इनके नाम संस्कृत और हिंदी में लिख दिए जाते हैं। हर्बल मेडिसिन में जो इसमें इंग्लिश और उनके बॉटनिकल नाम लिख दिए जाते हैं। यूनानी मेडिसिन में इनके उर्दू और अरबी में नाम लिख दिए जाते हैं। ये सभी जड़ी बूटियों से बनाई जाने वाली दवाइयां हैं। तो दोस्तों, आपको ये मेरा अवार्ड कैसा लगा मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। अब मैं आपको बता रहा हूं ब्रोंकाइटिस और खांसी का इलाज। ये कुछ लोगों को हर साल होता है या हर साल नहीं हो तो सीजनल हो जाता है और सर्दियों में के मौसम में और मौसम की चेंज की वजह से खांसी की परेशानी तो अक्सर बन ही जाया करती है। तो सबसे पहले लेना है आपको 2 कप पानी। उसमें आपको लेना है थोड़ा सा अदरक। इसको बारीक काट के 2 कप पानी के अंदर डाल दीजिए। उसके साथ लेनी है आपको 2 हरी इलायची, इनको खोल करके डाल दीजिए। और 4 लेनी है लौंग, इनके जो फूल आगे लगे होते हैं इसको ऐसे मसल करके पानी में डाल दीजिए और लौंग को भी तोड़ करके डाल दीजिए। इसके बाद आपको लेने हैं 8-10 पत्ते तुलसी के। तुलसी के पत्ते अवेलेबल ना हो तो आप ले लीजिए पुदीने के 8-10 पत्ते और उनको भी थोड़ा सा मसल करके पानी में डाल दीजिए। थोड़ी देर फूलने के बाद इसमें एक उबाल दे दीजिए। उबलने के बाद 2 कप में इक्वल कर लीजिए, बराबर कर लीजिए। और अगर सर्दियों का मौसम है तो इसको सुबह में 1 कप को आप पी लीजिए सुबह के टाइम और दूसरा कप जो बचा है उसको गुनगुना करके रात को सोने से पहले सोते टाइम उसको पी लीजिए। तो आपकी ब्रोंकाइटिस और खांसी में भी फायदा मिलेगा। दोस्तों, ये वीडियो कैसी लगी और जो आपने मुझे प्यार दिया, मोहब्बत दी और आपकी दुआओं से जो मुझे ये अवार्ड मिला है, आपके सपोर्ट से जो मुझे ये अवार्ड मिला है आपकी सपोर्ट से ही मिला है। आपकी सपोर्ट के बगैर मुझे ये अवार्ड नहीं मिल पाता। तो आप मुझ मेरे लिए बराबर सपोर्ट बनाए रखिए, मेरे लिए दुआएं कीजिए और मेरी मेरे लिए अपनी मोहब्बतें बरकरार रखिए। मोहब्बतें और जो आपने मुझे प्यार दिया है वो मुझे लगातार और बराबर देते रहिए। तो बताइए आपको ये अवार्ड और वीडियो कैसी लगी, मुझे इनबॉक्स में लिख करके आप जरूर बताएं। ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।